हम कहाँ के सच्चे थे एंड आई विल डाइव राइट इनटू इट. वी हैव विद अस मायरा खान. मायरा, इट्स अमेजिंग टू सी यू बैक ऑन अ ड्रामा सेट. हाउ डज इट फील? इट फील्स सरियल एक्चुअली एंड इट्स बीन सो लॉन्ग, सो लॉन्ग. आमना, मुझे तो वुफ, आई मीन इट्स बीन अ हम्बलिंग एक्सपीरियंस इज हाउ आई थिंक. टेलीविजन वर्ल्ड में वापस आना? यस. यू नो, आई नेवर थॉट एंड आई ऑलवेज यूज्ड टू से कि ओ, लोग पूछे थे फिल्म और टीवी, आई यूज्ड टू से कोई फर्क ही नहीं, आप जाते हैं, आप एक्टिंग करते हैं, वापस आते हैं. बट एक्चुअली है फर्क. एंड आई हैव वे मोर रिस्पेक्ट फॉर टीवी एक्टर्स नाउ, इवन दो आई एम अ टीवी एक्टर माई सेल्फ. आई यूज्ड टू, राइट, बट क्योंकि मैंने इतने अरसे सिर्फ फिल्म किया है, व्हेन यू कम बैक यू आर लाइक ओ वाओ, यू नो, अब दिन में तीन सीन नहीं कर रहे, दो सीन्स नहीं कर रहे, इनफैक्ट दो होते हैं फिल्म के सीन्स, बिल्कुल, राइट. और उन पे सारी मेहनत की जाती है, आपकी इतनी ये होती है, मेकअप रूम दिस दैट. आप यहाँ आते हैं और आप 8-9 सीन करके जाते हैं, तो आप, यू नो, इट रिमाइंड्स यू ऑफ हाउ हार्ड पीपल आर वर्किंग एंड हाउ हार्ड मे बी यू आर सपोज टू वर्क एंड देन स्टिल ब्रिंग आउट द बेस्ट. एंड इट्स बीन अ वेरी लॉन्ग टाइम. आमना, लाइक I was telling you earlier that in my archives, in my phone archive, this picture came up and it said 7 years ago, or the sets was Satke Tumhare. That's when I was on a drama set last. Binroy wasn't. Binroy to kab ka shoot ho gaya. Bilkul. So it's been quite an experience. Aur matlab do films aapki are ready and you're on a teen. So there's Maula Jatt. There's Qaid Azam. And there's Niloufar. Of course. How can we forget Niloufar? ऐसा लग रहा है जैसे कि आप काम कर करके उसको रखती जा रही हैं, और अब ये ड्रामा will probably air before the two films release. Yes. So it's so strange. But अच्छा है ना? अच्छा है. पता नहीं. मैं तो पिछले साल भी कहती थी कि 2021 looks like Mayra Khan's year. Amna, you've got to stop saying that because you say this every time and every time I'm just like, oh God, Amna said it again. It's not true. I think it's honestly this experience for me has been like, I don't know. It's like going back to your roots. You use the word humbling. Yes. Humbling kyun tha? I didn't realize, even though I am, and you know this, मैं नहीं इन चक्रों में पड़ती कि मेरी अपना ये होगा और मुझे अपना ये चाहिए. ये इम्प्रेशन है क्योंकि मैं सब ये कभी कभी शोज देखती हूँ और यू नो, जब मैं लोगों को बात करते हुए देखती हूँ, जर्नलिस्ट को या मीडिया में ब्लॉगर्स को, कि दे हैव एन इम्प्रेशन कि आई हैव दिस, यू नो, आई एम दिस वुमन हु हैज ऑल दिस टीम, दिस एंटोराज, एंड आई हैव सम, आई मस्ट बी अ रियल डीवा. एक्चुअली नॉट. नो, यू आर नॉट. आई एम नॉट. But to come from film to this was very different. Not that I wanted it, but aapka, you know, I was doing makeup with everybody. Jo hum log, I was not used to that. I used to go in my vanity. Bilkul. My makeup hota tha, phir director aata. So this was a very, and the first 10 days I was adjusting to this. And even though there were times where, you know, even my manager used to be like, look, if you want, you can go somewhere. I was like, no, I want to experience this. I actually enjoy, eventually, because I am a people's person, I like having everyone. Absolutely. And so I eventually just enjoyed it. You know, yahan jana hai, idhar shoot karna hai, itte ghante karna hai, itte sare scenes karne hai. And to be able to, you know, especially is garmi mein, jab hum shoot kar rahe hote hain, to be able to constantly bring your A game for every single scene. I think it's something which I don't think actors should maybe only stick to films. Right. Maina, ye do ladkiyon ki kahani hai. Ji, bilkul. There's Mashal and there's Mehreen. Ji. And Mehreen jo hai, unka kirdaar is the plain Jane, basically. To aapne kirdaar chuna tha ya aapko diya gaya tha? Because plain Jane to aap nahi hai, matlab ke aap dono hi nahi hai, lekin aap bhi nahi hai bilkul. मुझे दिया गया था. आपको दिया गया था? और पहले, बहुत पहले जब मुझे दिया गया था, तो मैंने कहा कि नहीं, ये, यू नो, मुझे ऐसे लगा कि नहीं, मुझे कुछ बहुत कोई एक ऐसी स्टोरी में आना है जो बिल्कुल ही एक, यू नो, आई डोंट नो व्हाई, आई ऑलवेज फेल्ट दैट आई नीड, आई वांट टू डू अ स्टोरी व्हिच इज ऑफ एंड अ रोल दैट्स ऑफ, एंड आई वाजंट रियली बीइंग एबल टू रीड एनीथिंग लाइक दैट. जब मैंने ये पढ़ा तो मुझे इसकी दो चीजें बहुत अच्छी लगी. एक तो ये कि जो मेरा किरदार था, जिस
जो नीना ने मुझे ऑफर किया था वो किरदार, हालांकि पेपर पे उसके सर्कमस्टांसेस, उसकी जिंदगी, उसकी हर चीज एक बेचारी बिल्कुल की है, बिल्कुल, लेकिन वो खुद बेचारी नहीं नहीं है. और मैंने कहा यार ये तो आई वांट टू बी एबल टू से दिस, यू नो. हालांकि अभी भी व्हेन आई वाज डूइंग अ सीन मैंने कहा दादा ये बहुत ज्यादा बदतमीज नहीं है. तो फिर माय मेकअप आर्टिस्ट केम टू मी एंड ही सेड इट्स नॉट यू, प्लीज इट्स मेहरीन, नॉट माहिर. आई एम लाइक यू आर राइट. सो शी इज नॉट, शी इज अ बिटर गर्ल. आई हैव नेवर प्लेड बिटर. You know, ये तो बड़ा चैलेंज होगा. वैसे आई कांट सी यू बीइंग बिटर. यू नॉट अ बिटर पर्सन एट ऑल. सो आई एम नॉट बिटर. आई एम नॉट समवन जिसको यू नो कॉन्स्टेंट, यू नो शी उसको कंपैरिजन में कॉन्स्टेंटली एक जिंदगी गुजारी है, बदतमीज भी है. आई एम नॉट लाइक दैट एक्चुअली यूजुअली. आई डोंट डू दैट, लाइक डोंट डू दैट. सो फॉर मी आई वाज लाइक ओके, मैंने हमेशा एक ऐसी लड़की का किरदार, यहाँ डिफरेंट रोल्स किए मगर हमेशा उनमें एक होपफुलनेस थी. You know, there was something, twinkle in their eye. Obviously. She has no concept of no romance, twinkle. No love. Oh. And that's hard for me because I'm quite, like, I think, yeah. So almost like mujhe apna, I had to remove the twinkle from my eye. And that to me was a good, I wanted to do you that. You want, hum safar ke baad people idolize Khirat. Aur unne kaha, Mayra toh hai hi Khirat. Aur hum sab ki Allah kare, sab ko bahu beti aisi mile, you know. That was what happened. Ab kya hoga Mehreen ke baad? वो तो वो खिरत थी. ये जो है एक और, ये जो है देखिए खिरत को जब अशर मिला तो आई थिंक उसकी, यू नो, इट्स अबाउट द पीपल यू मीट, इट्स व्हाट यू आर ब्लेस्ड विद एंड द हैंड दैट यू आर डेल्ट. मेरीन्स बीन डेल्ट अ लिटिल बिट ऑफ अनफेयर हैंड, राइट. एंड इवन देन जब अब जब आप देखेंगे कि जब वो अपनी दोस्त के साथ होगी या कहीं और होगी तो शी स्माइल्स एंड शी लाफ्स, मगर जब वो वापस आती है शी डजंट वांट टू, शी इज लाइक यार मुझे यहाँ से निकलना है. दिस इज द लाइफ, यू नो, दिस इज नॉट द लाइफ आई वांट, राइट. सो इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग थिंग. लोग क्या कहेंगे आई डोंट नो. आई होप कि लोग ये कहें कि बहुत बहुत अच्छा काम किया. आई एम वेटिंग टू हियर दैट. गुड थिंग. द अदर रीजन वाई डिड इट इज आमना, वेन आई वॉज रीडिंग द फर्स्ट एपिसोड, सो आई डोंट नो वट आई कैन गिव अवे बिकॉज शी इज सिटिंग राइट हियर एंड शी सिंग, बट आई डोंट केयर. You know, it talked about, pehle episode mein, it talked about how bade jo hote hain, humare bade, wo kabhi kabhi bachon ke dimaag mein, unke dilon mein, itna zeher dal dete hain, ki wo jo bachche the, aur jo farishte hote hain, aur dost hote hain ek dusre ke, that's what they are, we are all companions, you know, as kids, wo suddenly, bachche nahi rehte, they become adults. Yeah.